अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? खैरियत से हैं? आज हम आपको दिखाएंगे कि मैंने रूटीन चेंज करी है दुम्पे और बकरे की। अभी दाना दे रहा हूँ। देखें, इसमें खल, रोटी, गंदम, जौ और अपना अट्टी और छिलका और मकई कुट, मतलब बिल्कुल बारीक मकई, मोटी नहीं देनी, ठीक है। ये चीज़ दे रहा हूँ। फिर रात में क्योंकि मौसम हो गया अब ठंडा, और माशाल्लाह खा भी रहे हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के खा रहे हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छे हो गए। ये भी अभी कुछ बेहतरी पे आया है, क्योंकि आपको पता है बीमार हो गया था ये रिसेंटली। और माशाल्लाह बबलू तो बहुत अच्छा हो गया, और क्लास हो गया बबलू। ये चीज़ माशाल्लाह, सीना भी बहुत अच्छा उतार दिया इसने। बस दुआ है कि अल्लाह पाक इसके दांत करवाए, इसको कुर्बानी में लगाए, जो उसके नसीब में हो। माशाल्लाह। हाँ भाई, माशाल्लाह अभी इसकी डाइट भी अच्छी हो गई है। मैंने भराई बताया था आपको लास्ट वीडियो में कि भराई मैंने छोड़ दी है माशाल्लाह भी, क्योंकि सेल्फ पे दाना इतना अच्छा उठा रहा है तो भराई की ज़रूरत ही नहीं है। माशाल्लाह। हाँ भाई, अच्छा, जब भी मैं रेकमेंड करूँगा, जब भी जानवर पालें, एक से ज़्यादा पालें, 2 कम से कम पालें, क्योंकि फिर वो टसल में खाते हैं। क्योंकि मैंने पहले इसकी खुराक ऐसी नहीं थी, अब माशाल्लाह से बॉस आया है ना, तो इसकी खुराक अच्छी हो गई है। क्योंकि वो जेलसी में खाते हैं। तुमने कहाँ फंसा लिया पाँव? एक तो इसके पाँव इतने फंसते हैं ना, आराम से। रात को इसके बॉस के पाँव में भी लग गई थी, बबलू ने गिरा दी थी। ये बहुत शरारतें करता है, इसने अखोर गिरा दी थी। और मैं आया जब शहरी में, तो इसके पाँव ये उठा के चल रहा था। ये शुक्र है अल्लाह का। अभी भी देखें, हल्का सा लेफ़्ट वाला हल्का सा पेन है इसको। एक में ब्रूफिन दे दिया था उसी टाइम। आओ ना, चलो खाओ, चलो शाबाश, आओ। आप खा लो, चलो। तो ड्रामेबाजियाँ कर रहे हैं, क्योंकि अभी फ्रूट वगैरह खा चुके हैं, फुल हुए हैं माशाल्लाह। देखें बबलू अच्छा हो गया। हाँ भाई बबलू, चलो कुछ को डाल के चेक करता हूँ मैं। इनको गंदम देता हूँ, क्या पता गंदम खा ले। भाई गंदम आ गई, इन्होंने फिनिश कर लिया था, तो मैंने बोला गंदम दे दूँ। माशाल्लाह बॉस तो हमारा शौक़ से खाता है, क्योंकि गीली हुई भी है ना। गीली से मुराद के सूखी हुई है। मैं गीली भिगो के बिल्कुल उसको सुखा देता हूँ, 5-6 घंटे धूप में रख देता हूँ, तो पानी वानी निकल जाता है। तो फिर ये माशाल्लाह देखो शौक़ से खाते हैं। ये हाथ में मिज़ी हो जाएगी, नरम हो जाएगी ना, फारा वगैरह नहीं होता जानवर को, तो इसलिए अच्छी होती है। ये भी खा लो यार, आओ। अब ये नहीं खाएंगे, ड्रामेबाजियाँ करेंगे। माशाल्लाह ज़रूर बोलना आपने, प्लीज़। इसके नखरे हो गए हैं अभी, क्योंकि इसका पेट भर गया माशाल्लाह, फ्रूट अच्छे खा रहा है ये। हाँ भाई, फ्रूट की आदत पड़ गई है, हैं? माशाल्लाह। उस तरफ को गंदा कर दोगे, फिर खाओगे नहीं। ताकि मिला दूँ मैं, इसमें खा लें। क्या ये लिवर टॉनिक है ना, ये हाजमे के लिए होता है। शाहज़ भाई आए हैं, हमारे कज़न है, मेरा मामू का बेटा है, तो इसको भी शौक़ है। वो जो जानवर दिखाए थे, इसको भी बताते हैं हम कि क्या है, किस चीज़ के लिए देनी है, कैसे देनी है। क्या हो गया भाई? बिस्मिल्लाह। ये दाना हमने ऊपर रखा हुआ है यार। चैटियाँ, गर्मी है, तुम्हें पता है चैटियाँ हो रही हैं आजकल, तो ये एक रस्सी में बांधा हुआ, जुगाड़ किया हुआ है। अभी तक तो फ़िलहाल आई नहीं चैटियाँ, हफ्ते 2 हफ्ते हो गए यहाँ बांधा हुआ है, वरना ये देखिए मेरे हाथ पे भी चल रही है चैटियाँ बहुत भाई। चैटियाँ से तो मैं ज़्यादा दाना ला के रखता नहीं हूँ, 1-आधा किलो ले आता हूँ, बल्कि 1-आधा किलो नहीं, मैं तकरीबन 5 किलो गंदम, 5 किलो छिलका एक दफ़ा ले आता हूँ, हफ्ता चलता है मेरा। बाकी चोकर वगैरह अट्टी वो ऐसे हिसाब से ले आता हूँ। तो ये है कि मेरा हफ्ता 10 दिन चल जाता है। 2 जानवर हैं, बहुत हैं। फिर उसको सेव करके देखें, गिरा भी रहे हैं, ज़ाया भी करते हैं, तो कभी नहीं गिराते तो 10 दिन भी हो जाते हैं, फिर ज़ाया करते हैं तो फिर हफ्ता निकलता है। क्योंकि अभी रूटीन ऐसी है ना, बैठ के खिला नहीं पा रहे हैं, क्योंकि रमज़ान चल रहा है, ये गर्मी इतनी होती है छत पे, इनको तो सेफ साइड कर देता हूँ।
तो फिर इस वजह बस वजह ये है, वरना खिलाता था ना बैठ के तो फिर ये कम गिराते विराते नहीं है, क्योंकि पास बैठे रहो ना तो ऐसे गिराने वाले तो समझ जाता है जानवर। और जो जानवर में अकल होती है मालिक के सामने मस्तियाँ नहीं करता। हाँ भाई तुम भी खा लो यार, आओ आओ, शाबाश, आओ, चलो आओ, जो आ गया, शाबाश, खाओ। ड्रामेबाजियाँ कर रहा है माशाल्लाह, खाएगा लेकिन ड्रामे करके खाएगा, हाथ से खा लेता है। खा लो खा लो खा लो, शाबाश, माशाल्लाह ज़रूर बोलना है, शाबाश, जल्दी यार खाओ। चलो भाई बॉस तो खा रहा है, बबलू ड्रामे कर रहा है। चलो ख़त्म कर दें भैया जल्दी से, फिर रात का दाना इंशाल्लाह इनको देंगे। ये है कि खल रोटी थोड़ी बहुत भिगोई थी मैंने, क्योंकि टेस्ट करना था, चेक करना था कि शाम में खाते नहीं खाते। माशाल्लाह खा लिया है, थोड़ा बहुत बचाया था बस। हाँ भाई ये छुट्टी होगी जिस दिन ऑफ होगा मेरा और ड्यूटी का, तो मैं इंशाल्लाह इनको बाहर खोलूँगा, फिर आपको दिखाएंगे इनकी मस्तियाँ दिखाएंगे इंशाल्लाह। यार बबलू बहुत अच्छा हो गया। बबलू से अब ये है कि अल्लाह पाक इसके दांत करवा दे जल्दी से। दांतों का भी इंतज़ार है, अल्लाह पाक इसको दे सेहत दे, ज़िंदगी दे, दांत भी हो ही जाएंगे। अभी तक हीरी नहीं मारी है इसने, मार दे भाई। उम्र तो ऐसी तकरीबन हो गई है, 13 महीने का हो गया ये, क्योंकि दोस्त से लिया था मैं, अगस्त में लाया था। अगस्त में तकरीबन ये 5.5-6 महीने का था, और अगस्त से अभी तक 5-6 महीने और हो चुके हैं, ये 12-13 महीने का तो हो गया ये। देखो बकरा 15 महीने तक भी जाता है दांत तोड़ने के लिए। अब देखो ये मारता है या पूरे 15 महीने का इंतज़ार करवाएगा ये। अच्छा गिराता हमेशा हमारा बकरा ही है दाना ना, ये दुम्बा नहीं गिराता उतना, दुम्बा बेचारा सीधा है। और माशाल्लाह उसको मिल जाए तो खा ले, क्योंकि किसी गुर्बत में ही रखा हुआ था किसी ने इसको माशाल्लाह, क्योंकि ख़त्म करने की कोशिश करता है। ये बहुत अच्छी आदत है इसकी, ये बोलता है दाना मैं ख़त्म ही करूँ। इसको मेरी भी नज़र लग जाती है, लास्ट में जब बीमार हुआ तो मुझे लगता है नज़र ही लगी थी इसको, क्योंकि माशाल्लाह दाना छोड़ता नहीं है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है। और अच्छे जानवर की क्वालिटी होती है, जानवर बनता भी वही है जो खाने पीने में चोरी करेगा ना बनेगा नहीं। तुम तो खाओगे नहीं, उधर ही करते तुम। अभी मैं सोच रहा हूँ कि मैं 2-3 मुर्गियाँ लाके छोड़ दूँ, क्योंकि इतना गंद हो जाता है ना, गंदम वगैरह ये छिलका ये रोटी हर चीज़ गिर जाती है। तो ये रिस्क है, रिस्क अब जो हम खाते हैं वही है, रोटी हो गई, दलिया हो गया, गंदम हो गई, ये सब के हलाल चीज़ें फिर बेहरमती होती है। तो मैं सोच रहा हूँ कि परिंदा ला दूँ, तो वो ये है कि पाँवों में नहीं आएगा, वो चुप के खा लिया करेंगे। मेरा भी मार्केट जाना हुआ तो मैं इंशाल्लाह लेके आऊँगा। और अभी कुछ ये है कि सेटिंग हो गई पैसों की, तो इंशाल्लाह जानवर भी लाने, अल्लाह पाक सेटिंग करे कुछ। हाँ भाई खा लो यार, तुम्हें नहीं खाना है? पानी पियोगे? पानी पी लो, चलो कल वाला पानी आ जाओ, पी लो, शाबाश शाबाश, माशाल्लाह, बिस्मिल्लाह। ख़त्म करना है ये। बिस्मिल्लाह, माशाल्लाह, बस चलो थोड़ा सा और आओ। माशाल्लाह ऐसा लगता है सुनता है, असल में छोटा सा पाला है ना। बस थोड़ा सा और, चलो आओ, थोड़ा सा, शाबाश, हाँ गुड, सुन रहा है भाई, सुनने लग गया है बबलू माशाल्लाह। ख़त्म नहीं करना, थोड़ा सा और ले लो, चलो शाबाश, आओ आओ, शाबाश, बस थोड़ा सा माशाल्लाह। चलो सुन तो रहा है, इज़्ज़त तो रख रहा है हमारी। चलो ना, आओ, शाबाश, थोड़ा सा बस, अब मुँह साफ कर रहे हो, आ जाओ थोड़ा सा। हाँ ना, माशाल्लाह, रुपये एक दफ़ा पीता है उसके बाद लगाता नहीं है वो, इज़्ज़त रख रहा है भाई हमारी है। बस ख़त्म नहीं करना, ख़त्म करना है, शाबाश, गुड, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई।
थोड़ा सा बस लास्ट। अच्छा लास्ट लास्ट, हाँ वाह यार माशाल्लाह माशाल्लाह, वरना ये करता नहीं है ऐसी हरकतें, एक ही दफ़ा पीता है। थोड़ा सा और आ जाओ, शाबाश माशाल्लाह। वाह यार, आज ज़्यादा ही मोहब्बत हो रही है। थोड़ा सा थोड़ा सा, अच्छा लास्ट आखिरी, हाँ गुड गुड। अब रोटी आ गई ना, अभी अभी नहीं पिएगा, अब छोड़ देगा। पी लो, आ जाओ, शाबाश। नहीं भाई पी रहा है, फिनिश नहीं करना है। तुम पियोगे, आ जाओ, शाबाश। वैसे आज भाई कोई नेकी काम आ गई हमारी, जो ये सुन रहा है, वरना सुनता नहीं है। इधर नीचे नीचे, शाबाश शाबाश, हाँ बस भाई, अब हो गया, फुल हो गया अभी माशाल्लाह। चलो भाई, थैंक यू, तुमने इतनी इज्जत तो रखी हमारी। खाओ ना, क्या हो गया, बस बस क्या हुआ। चलें ठीक है, फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग के साथ। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।